अरे दोस्त, पैसों का बैग अंदर रख दिया है, तुम जल्दी से तेल डालो। अब स्टार्ट कर रहा हूँ, अच्छे से पकड़ के बैठना। अरे दोस्त, देख लिया ना तुमने, कितनी आसानी से मैंने सबको बेवकूफ बना दिया। तुम कुछ भी बोलो दोस्त, ये पैसे छापने वाली मशीन जो तुम लेकर आए हो ना, बहुत मस्त है। अब पैसों का झंझट खत्म, बस नकली पैसे छापेंगे और ऐश करेंगे। दोस्त, ए दोस्त, सब बर्बाद हो गया दोस्त। पुलिस को हमारे अड्डे का पता चल गया है, वो हम दोनों को ढूंढ रहे हैं। हे भगवान, अब हम क्या करें, हम तो फंस गए रे। ओह शिट, सब बर्बाद हो गया। तुम ऐसा करो, ये सारे पैसे उठाकर एक बैग में डाल दो। अब हम लोग यहाँ नहीं रुक सकते हैं, अब किसी दूसरे शहर में जाना होगा। चलो चलो, हमें अभी निकलना होगा। अरे यहाँ तो नाकाबंदी लगा हुआ है भाई, यहाँ से निकलने में बिल्कुल नहीं बनेगा। चलो चलो, उस गांव के अंदर चलते हैं, वहीं से कोई रास्ता ढूंढा जाएगा। देखो, तुम्हें जो करना है करो, लेकिन मुझे पुलिस के हाथ नहीं लगना है। अरे दोस्त, इस बाइक पर बच के जा पाना मुश्किल है। चलो एक काम करते हैं, इस हेलीकॉप्टर से उड़कर निकल जाते हैं। क्या रे, तेरे बाप दादा परदादा ने कभी हेलीकॉप्टर को उड़ाया था? बात तो सुनो, हेलीकॉप्टर उड़ाएंगे, ये उड़ जाएगा क्या? अरे हाँ हाँ, उड़ जाएगा। अरे ये वही हेलीकॉप्टर है ना जिसे कुछ दिन पहले एक गांव का बच्चा उड़ा रहा था इसे। चलो चलो, देर मत करो, उड़ जाएगा। हाँ हाँ ठीक है, फिर चलो। अगर ये नहीं उड़ा ना तो नदी में तैर कर निकल जाएंगे। अरे दोस्त, पैसों का बैग अंदर रख दिया है, तुम जल्दी से तेल डालो। अब स्टार्ट कर रहा हूँ, अच्छे से पकड़ के बैठना। अरे एक ही जगह पर क्यों उड़ा रहे हो? थोड़ा आगे तो बढ़ाओ। अरे एक ही जगह पे क्यों हिला रहे हो? अरे मुझे लगता है ये खराब हो गया यार, अब तो कुछ भी काम नहीं कर रहा है और आगे भी नहीं बढ़ रहा। अरे सारे पैसे उड़ गए रे। अरे पकड़ो रे, बैग को बंद करो जल्दी। अरे कैसे पकड़ूं मैं? क्या नीचे कूद जाऊं क्या? मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि नदी से तैर कर निकल चलते हैं, लेकिन तुम्हारे दिमाग में बात घुसी ही नहीं। अब क्या किया जाए? देखना देखना, इस बॉल में कैसे छक्का लगेगा। चल जल्दी डाल। हे। अरे रे, ये तो बैट ही टूट गई। अरे बाप रे, देखो जरा, अभी तो बैट खरीदा था मैंने और नटिया ने उसे तोड़ दिया। ठीक है, तो अब नया खरीद कर दे दो। लेकिन मेरे पास नए के लिए पैसे नहीं है, चलो सब मिलकर खरीद लेते हैं। पैसे नहीं अगर तू इतने जोर से क्यों मार रहा था? कुछ भी नहीं सुना जाएगा, चल पैसा निकाल। अरे सच में मेरे पास पैसे नहीं है, पिताजी से मांगूंगा तो मारेंगे, मैं नहीं दे सकता। अजीब बात कर रहा है तू नटिया, तूने बैट तोड़ा है, अगर तू पैसा नहीं देगा तो कौन देगा? पैसे क्या आसमान से गिरेंगे? हे भगवान, अब मैं क्या करूं?
अले ले भगवान ने पैदो दी बालित दी है। ए लतिया, अले तमे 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 जल्दी बदल ले। अरे पैसों की बारिश हो रही है, पैसों की बारिश हो रही है। अरे सारे पैसे मेरे हैं, तुम लोग हाथ मत लगाना। तुम लोगों की नहीं, भगवान ने मेरी बात सुनी है। अरे जाने मन, अरे क्या करूं मैं, समय बहुत बुरा चल रहा है, जेब में एक फूटी कौड़ी भी नहीं है। अरे कहीं से लॉटरी लग जाती ना तो मजा आ जाता। क्या बोल रही हो? क्या? अरे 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 जाने मन, अरे पैसा आसमान से बरस रहा है। हाँ? अरे आज भगवान ऊपर से पैसों की बारिश कर रहे हैं। अरे अरे जाने मन, मैं फोन काट रहा हूँ, थोड़े पैसे बटोर लेता हूँ। अरे सुनो गाँव वालों, अरे देखो आसमान से पैसे बरस रहे हैं, जल्दी आ जाओ। क्या हुआ? आसमान से पैसा? एक कुंती, जल्दी गोनी लेके आ, आसमान से पैसा गिर रहा है, नहीं तो सब लोग पैसा लेकर चले जाएंगे। अरे जल्दी आ, एक कुंती जल्दी आ रे, अरे जल्दी कर, नहीं तो सब चला जाएगा। अरे देखिए जल्दी आओ रे। अरे आसमान से पैसों की बारिश हो रही है। क्या हुआ? पैसों की बारिश हो रही है? अरे चलो चलो चलो। सब लोग हट जाओ यहाँ से, ये सब पैसा मेरा है। कल रात मेरे पिताजी सपने में आके मुझसे बोले थे, मैं यहाँ स्वर्ग में नौकरी करके तुझे पैसा भेज रहा हूँ। ए बंसी, ए जटिया, वो पैसा रख, वो सब हमारा है, ला इधर दे। भीमा दादा, अपनी बात अपने तक ही रखो, जो जितना पैसा उठा पाएगा वो उसका हो जाएगा। हाँ। अरे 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 थोड़ा बाजू हटो। अरे धक्का मत लो। अरे तेरे की, अरे किसी को बुलाना ही नहीं चाहिए था मुझे, सब पैसा मैं ही ले जाता तो ही अच्छा होता। अरे कोई पैसे को हाथ मत लगाना कह देता हूँ, भगवान ने मेरे मांगने पर पैसों की बारिश कराई है। कुछ भी, जैसे भगवान सबके होते हैं वैसे ही ये पैसे सबके हैं। ए कलुआ भैया, जल्दी पैसे उठा। अरे इस पैसे से मैं अपनी बकटेड़ी को गोल कर घुमा के लाऊंगा। अरे लतिया, ओपल ते तेते पैसों की बाली तो नहीं है, मुझे तो तंता हो रही है। अरे जल्दी जल्दी पैसे उठाओ ना, तुम तो बस शक ही करते रहते हो। अरे मैं अमीर बन गया रे, अब पढ़ाई करने की जरूरत नहीं है। अरे अमीर बन गया रे। सुनो ना सब लोग, इन पैसों से मैं एक बुलेट खरीदूंगा और अपनी साबी रानी को बाजार में सैर कराने लेकर जाऊंगा। मैं पहले एक आईफोन खरीदूंगा। हेलो सर, क्या कार शोरूम से बात कर रहे हो? अरे वो क्या है कि मेरे लिए एक बढ़िया कार बुक कर दो। अरे नहीं नहीं सर, आपके पास जो सबसे महंगी कार है वही खरीदना है। और सर, उस कार को ना मेरे घर पहुंचा देना, ठीक है? हाँ, इन पैसों से मैं भिंडी बाजार में एक प्लॉट खरीदूंगा। ओए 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 ओए, पांडे जी, सब गांव वाले से लेकर ये पैसा बैग में डालिए तो। अरे क्या हो गया पुलिस वाले बाबू, आप हम लोगों से हमारे पैसे छीन कर लेकर जाओगे क्या? तो आपकी इतनी हिम्मत? अरे हम अपने पैसे आपको क्यों देंगे? अरे सब लोग सुनो, ये सब पैसा नकली है, यानी जाली नोट है। दो चोर पैसे का इस्तेमाल करके बाजार में ठग रहे थे। हम उन लोगों को ढूंढ रहे हैं, मगर पता चला है कि वो तुम्हारे गांव में छुपे हुए हैं। क्या हुआ? हमारे गांव में है? कहाँ? ये सब पैसे हमारे हैं, भीमा दादा के पिताजी ने स्वर्ग से फेंका है, वो वहाँ नौकरी करते हैं, समझे? ये सब फालतू की बातें बंद करो, यह सारे के सारे नोट नकली हैं। मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि ये आसमान से गिर कैसे रहे हैं। अरे बाप रे! मैंने कहा था कि इस तरह चलते हैं, तैर के चलते हैं, अच्छा रहेगा। अरे सारी गड़बड़ी हेलीकॉप्टर के कारण हुई, पता नहीं किसने बनाया था इस खटारे को। अरे ये तो कालू और डांग का बना हुआ हेलीकॉप्टर है। हैं? इसका मतलब ये दोनों चोर हैं, हमारा हेलीकॉप्टर भी तोड़ दिया। कलुआ भाई, इन्हें बिल्कुल मत छोड़ना, इन्हें मार मार के इनके चमड़े की खाल उधेड़ देना। मारो मारो मारो। छोड़ दो।
आय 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 आय, छोड़ो छोड़ो छोड़ो। हे इधर आ, हम इन्हें थाने लेके जा रहे हैं। अब यकीन हुआ ना ये सारे पैसे नकली हैं। लाओ वापस करो। हे चल, हे चल। अरे रे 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 रे। अरे मैंने कितना कुछ खरीदने का सपना देख लिया था, सब चला गया। अरे तुम लोगों ने तो केवल सपना देखा था, बल्कि मैंने तो कार का ऑर्डर भी दे दिया था। अब क्या करूंगा? सर, आपका कार आ गया है, ये देखिए। अरे सॉरी सर, अरे माफ कर दीजिए मुझे, मेरे पास एक भी रुपया नहीं है, माफ कर दीजिए प्लीज। अरे भाई, हाथ में पैसा नहीं है तो कार क्यों बुक किया? चलो रे चलो, ये टोपीबाज कहीं का। अच्छा चलो छोड़ो, जाने दो, इतना सोचकर कोई मतलब नहीं है। नटिया, अब तो पैसा दे दो, बैट खरीदना है। मैं नहीं दे सकता, मेरा मूड ऑफ है, मैं घर जा रहा हूँ। अरे कहाँ जा रहा है? रुक जाओ, घर जा रहा है ना? अगर पैसा नहीं दोगे ना तो कल से तुझे खिलाएंगे नहीं। हाँ मत खिलाओ तो ठीक है, टीम बांटते समय जब प्लेयर्स कम पड़ेंगे तो अपने आप आओगे मुझे बुलाने।